आपको दिखाने वाले हैं बकरियां। इसका नाम है जय। मेरा नाम है। आज आपको दिखाने वाले हैं बकरियां, उसके छोटे छोटे बच्चे दिखाने वाले हैं। ये है बड़ी कुकी। ओए छोटी कुकी। वो बड़ी कुकी है, ये वो बड़ी कुकी है, ये छोटी कुकी है, ये छोटी कुकी है, ये छोटी कुकी, ये बड़ी कुकी है, ये बड़ी कुकी है, ये छोटी कुकी है। हम उसके छोटे से छोटे बच्चे दिखाने वाले हैं। ये बड़ी कुकी है, ये छोटे छोटे इसके ले हैं छोटे छोटे ये बकरियां हैं। ये देखो क्या है, ये देखो सब कुछ है। ये भी है, ये भी लेला बैठा है, ये भी है, और ये भी है। अब आज आपको दिखाना है कबूतर। ये कबूतर हैं, ये कबूतर आज आपको बाहर देख के दिखाते हैं कबूतर। ये भी है, ये है।